अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। सर्दियों का मौसम है, बारिशें शुरू हो चुकी हैं, हर घर में नज़ला ज़ुकाम और खांसी की शिकायत आम हो चुकी है। तो मैंने सोचा क्यों ना आपके लिए एक ऐसी रेमेडी लाई जाए जो बनाने में तो बहुत आसान है लेकिन इसके फ़ायदे बेशुमार हैं। जितनी दिखने में ये छोटी छोटी हैं इससे ही बड़े बड़े इसके फ़ायदे हैं। चलें तो शुरू कर लेते हैं। हमने एक पैन ले लेना है, 1 कप के करीब हमने पानी ले लिया है। आधा कप हम इसमें चीनी डाल देते हैं। अब पानी को खौल आ गया है, चीनी मेरी मिक्स हो चुकी है। 2 चम्मच के करीब हमने इसमें शहद डाला है, मैंने 2 बड़े चम्मच लिया है। आधा चम्मच के करीब हमने इसमें अदरक का पाउडर, आधा चम्मच के करीब हमने इसमें काली मिर्च पाउडर डाला है। 3 चम्मच के करीब मैंने इसमें नींबू का रस शामिल कर दिया है। इन सब को पका लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि हमारा ये लिक्विड थिक नहीं हो जाता। जब आपके लिक्विड में तार बनना शुरू हो जाए तो समझ जाएं कि लिक्विड एकदम तैयार है। तो इसे थोड़ा ठंडा होने दें ताकि आप इसे अपनी मनपसंद शेप दे सकें। शेप देने के लिए मैंने यहाँ पे शुगर पाउडर बनाया है। शुगर पाउडर की हेल्प से हमारी ये गोलियाँ चिपकेंगी नहीं आपस में और हम इसे लंबे टाइम तक सेफ़ रख सकते हैं। तकरीबन 1 महीने तक हम इसे सेफ़ रख सकते हैं। जिसे भी नज़ला ज़ुकाम या खांसी की शिकायत है वो दिन में 2 से 3 गोलियों का इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह ज़रूर फ़र्क पड़ेगा। इसी तरह मैंने अपनी सारी गोलियाँ बना ली हैं। उंगलियों की मदद से मैंने इसे गोल शेप दे दी है। जो मेरे चैनल पे न्यू है जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, उससे मेरे आपको हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आएगी। इन गोलियों पे मैंने शुगर पाउडर इसलिए छिड़का है ताकि आपस में ना चिपकें, तो आप इसे प्लीज़ स्किप मत कीजिएगा। वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।